बाद में सुखी रहना चाहते हो, भोजन करना चाहते हो, अच्छी नींद चाहते हो तो विचार करना, कभी भी किसी का दिल दुख करके, किसी को धोखा दे करके, किसी के साथ में बेईमानी करके एक बार धन कमा लोगे, राजी हो जाओगे भाई मेरे, लेकिन जिंदगी भर तक रोते रहोगे, वो सुख किसका? 100 की जगह 50 हो गया कमाना, लेकिन ईमानदारी के साथ में जो कमाई करोगे भाई मेरे, उसकी बरकत होगी, घर में प्रेम रहेगा, सुख रहेगी, शांति रहेगी, समृद्धि रहेगी घर के अंदर भाई। और वो संपत्ति किस काम की? जहाँ सुमतितः संपत्ति नाम विपत्ति, संपत्ति नाम वहाँ संपत्ति आएगी, लेकिन संपत्ति आने के साथ में सास बहू में झगड़ा, बाप बेटे में झगड़ा, भाई भाई में झगड़ा। संपत्ति है लेकिन संपत्ति के साथ में कोमति आ गई, भाई भाई में बनती नहीं आपस के अंदर। तो किसकी करतूत है? पैसे की। धन आया है, पहले एक चूल्हे पर रोटी बनती थी, 10-10 बेटे माँ के थे, एक साथ में खाते थे, भोजन करते थे। आज 2 भाई सभी के घर में नहीं रह सकते भाई। कितनी बड़ी विडंबना, विचार करना अपनी जिंदगी के ऊपर कि हमारे पूर्वज लोग कितने सहज साथ में, कितना धर्म के साथ में रहे और बड़े प्रेम से रहे। आपको वोट कचरिए देते, छोटी छोटी बातों पर 1-1 इंच की जमीन के लिए भाई एक दूसरे का सिर वोट देते। कहाँ प्रेम है? अब तो केवल संपत्ति रहने वाली। आपने देखा होगा, सुना होगा कि जब कोई घर पे पहले मेहमान आते थे, मेहमान जब विदाई देते थे, गाड़ी में, ट्रेन में जब छोड़ने जाते, बस में दिखाने के लिए आंख में आंसू आते थे लोगों को। आप जाइए, आंख में आंसू लेकर के आए हुए मेहमानों को जब विदाई करते थे, इतनी दुख और तकलीफ होती थी कि अपना आया है और अपना आज मन भर भी नहीं पाया, बात भी नहीं कर पाए, उसके पहले तो वो जा रहे हैं, व्यक्ति के आंख में आंसू आता था। लेकिन भाई मेरे, आज ऐसा समय आ गया कि इस व्यक्ति शमशान भूमि में जाता है, वहाँ पर भी व्हाट्सएप, फेसबुक, मोबाइल के ऊपर बात कर रहा है, आंख में आंसू तो छोड़ भी दिया। उस भूमि में जाने के बाद के आंख में आंसू नहीं है भाई मेरे। और पूर्व समय के अंदर जब कोई विदाई देता था अपना सगा संबंधी, आंख में आंसू आ गए। समय कितना बदल गया भाई। हम लोग हमारे थे, हम सुखी रहे, 5 जनक, बस हमारे क्या लेना देना है कि हम अपने मस्तिष्क के अंदर नहीं भाई मेरे।